वेलकम टू माई डे 3 ऑफ 60 डे हेल्दी ईटिंग चैलेंज। तो मेरे दिन की शुरुआत हुई योगा से और ये रही आज की सेल्फी। तो ब्रेकफास्ट में मैंने खाया चिया पुडिंग और आज फिश खाने का बहुत मन कर रहा था, तो मैंने लंच में खाया फ्राइड फिश। और देखो बारिश स्टार्ट हो गई, तो मैं तो भैया चले गई भीगने। उसके बाद कॉफ़ी और चिल, और फिर बारिश रुकने के बाद हम गए वॉक करने और घर आके मैंने खाया अपना फेवरेट मशरूम नूडल्स। प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। Thanks for watching.